अच्छा ये बताइए, मैं ज़्यादा बोलता हूँ, मेरे बोलने का ज़्यादा काम है, मेरे गले में ना खराश आ जाती है। मैं जैसे आपको आज सुबह मैंने बताया कि मैं कफ प्रधान हूँ, कफ ज़्यादा है मेरे शरीर में, तो क्या करें? लौंग और छोटी इलायची दोनों को भून लो तवे पे। हाँ। और उसका पाउडर बना लो और उसको चाट लो सुबह शाम, बस 2 ऐसी टाइम शहद लगा के ऐसी चाट लो, नहीं तो अगर नहीं तो शहद के साथ चाट लो। नहीं, ठीक है। अगले जब तक ये लता मंगेशकर करती थी, आशा भोसले करती थी, क्या? सब बड़े बड़े गायक करते हैं। क्या? इस जन्म में कभी आपका गला खराब नहीं होगा।